किसान अपने अमरूदों के बगीचे में रहता था। पास में ही एक कबूतर भी रहती थी। कबूतर माँ बनने वाली थी तो बरसात से पहले एक घर ढूंढने लगती है, लेकिन इस बार बरसात जल्दी आ जाती है। किसान भी बरसात के जल्दी आने से अपना घर नहीं छा पाता है। कबूतर किसान के पास आती है और मदद मांगती है। किसान का घर भी कबूतर को सुरक्षित नहीं रख सकता था, तो किसान और कबूतर बरसात में ही सुरक्षित जगह ढूंढने लगते हैं। कबूतर अब पेट दर्द से और नहीं चल सकती थी। तभी किसान को पास में ही एक घर दिखाई देता है और कबूतर को उस घर में ले आता है। बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही होती है। फिर रात में ही कबूतर अंडे दे देती है और कुछ दिनों में अंडों से बच्चे बाहर आ जाते हैं, लेकिन किसान रोने लगता है। फिर किसान अपने अमरूदों के बगीचे में रहता था। पास में ही एक कबूतर भी रहती थी। कबूतर माँ बनने वाली थी तो बरसात से पहले एक घर ढूंढने लगती है।